एक बिल्ली रेलवे ट्रैक के किनारे एक छोटा सा बीज बोती है। हर सुबह अपने पंजों से मिट्टी को सींचती है, पानी लाती है और उम्मीद लगाती है कि एक दिन ये बीज पेड़ बन जाएगा। कुछ ही हफ्तों में पपीते का पेड़ खड़ा हो जाता है। उस पर लगते हैं हरे और पीले रसीले पपीते। बिल्ली खुश होती है और खुद एक पपीता तोड़कर खाती है। एक दिन वो कुछ पपीते टोकरी में रखती है और जंगल की ओर निकल पड़ती है, उन्हें बेचने, कुछ कमाने, कुछ बांटने। लेकिन उसके पीछे पेड़ की तरफ रेंगता है एक भयानक सांप। वो पेड़ से लिपटता है और पूरे पेड़ को जमीन पर पटक देता है।